हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं मिस्री नाम की सबसे बेहतरीन अलवी शायरी। अगर शायरी के एक लाइन भी आप लोगों को पसंद आएगी दोस्तों, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, बिना देर किए हुए इस शायरी को स्टार्ट करते हैं। प्यार का बदला कभी चुका न सकेंगे, प्यार का बदला कभी चुका न सकेंगे, चाहकर भी तुझको भुला न सकेंगे। तुम ही हो मेरे लबों की हंसी, तुम ही हो मेरे लबों की हंसी, तुमसे बिछड़े तो फिर कभी मुस्कुरा न सकेंगे, तुमसे बिछड़े तो फिर कभी मुस्कुरा न सकेंगे।